Hi everyone, welcome to An Academy and its new channel, which is Let's Crack CBSE 6. Let me check my voice first. Hi everyone, welcome to Okay. So this is me, your educator Smriti, and today we'll take टॉपिक फाइबर टू फैब्रिक. जो बचे हुए टॉपिक्स थे आपके लास्ट के वो हम कवर करके विल मूव ऑन टू मेंटी क्विकली. एंड ऑल्सो आई वॉन्ट टू टेल यू कि टुमारो विल हैव अ सेशन ऑन लाइट रिफ्लेक्शंस एंड शेडोज, एंड उसके ऊपर भी मेंटी होगा प्लस रिविजन होगी. पहले हम रिविजन करेंगे एंड देन विल मूव ऑन टू मेंटी. दो मेंटीज होंगे कल सुबह, सो बी रेडी 9:30 टू 10:30 विल हैव दैट सेशन. ओके, सो All of you, welcome, welcome, welcome. तो ठीक है, जो मुझे नहीं जानते, मेरा नाम है स्मृति. आई एम ए न्यू एजुकेटर फॉर साइंस सीबीएसई 6 एंड आई हैव डन माई मास्टर्स फ्रॉम जामिया हमदर्द, बैचलर्स फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी एंड मेंटर ऑफ थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स फॉर सीबीएसई साइंस एंड 4+ एक्सपीरियंस एंड ऑल्सो वर्कड एज सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट फॉर केमिस्ट्री. राइट, सो मूविंग ऑन टू क्विकली about your subscription, which is very, very important for you. Daily live classes, live tests, unlimited access and structured courses you all get when you take your subscription after downloading your Unacademy app. If you haven't, please think about it and take it. Even if it's your entrance exam, koi sa bhi entrance exam hai, kuch bhi crack karna hai 12th ke baad, 10th ke baad, jo bhi hai, jo bhi doubt hai, jo bhi course lena hai, jo bhi subject lena hai, you can always get it on Unacademy with all the subject and all the courses and all the wonderful educators you get only on Unacademy. Right, the live classes are there for you. You can ask doubt usi time, doubt puch sakte ho jab bhi koi hota hai. Like you can ask doubt here also bacche. And a good evening ma'am Divya Mishra, bacche good evening. I hope aapne dinner kar liya hoga apna aur fir aaye honge yahan par. Theek hai, nahi bhi kiya to no problem. Okay, सीधी मिश्रा, ओके ओके, गॉट इट. ठीक है, आई जस्ट कॉल यू मिश्रा. ठीक है, प्लीज टेल एवरी वन टू कम बिकॉज वी विल हैव अ मेंटी आफ्टर रिवाइजिंग एंड ऑब्वियसली टॉकिंग अबाउट योर न्यू टॉपिक्स अबाउट फाइबर टू फैब्रिक. फिर हम फटाफट से अपना जो अच्छा खासा मेंटी है सिद्धि मिश्रा, नो प्रॉब्लम बच्चे, मिश्रा कह लूंगी मैं. ठीक है, सो हम अपना मेंटी करेंगे. प्लीज़ कॉल एवरी वन ताकि मज़े आए हमें. ठीक है, हाँ. सो आई वॉज टॉकिंग अबाउट योर सब्सक्रिप्शन. यू गेट ऑल द टॉप एजुकेटर्स, सी ऑल द टॉप एजुकेटर्स विच यू ऑलरेडी नो एंड कॉम्प्रीहेंसिव सिलेबस, मैथमेटिक्स, साइंस, इंग्लिश, सोशल साइंस, ऑल दी कोर्सेस. ठीक है, यू नेम इट, इट इज देयर इन योर अनअकैडमी ऐप. राइट, ओके. If you haven't joined the Telegram app, you just have to click on the link in the description box. Description box में जाओ, link में click करो, पहले Telegram app download करो Play Store से, फिर link में जाओ जो आपके description box में है, फिर उसको click करो and then join that group. बहुत सारे members हैं वहाँ पर, right? Okay, so these are all the subscription plan, 1 month, 6 months, 12 months, 24 months. There is also an iconic subscription for you, 1-on-1. Right, for all personal tutor and parents के involvement के लिए iconic subscription is also there. उसके अलग prices हैं, अलग उसके plans हैं. You can also go and use my code there. So SM Rana is the code that is for Smriti Rana. Right, this is here. You can use this code SM Rana. Right. So for 1 month, for your 1 month, for 6 months, for 12 months, for 24 months, you can get it for 2,500, 10,000, 10,000, 15,000, 25,000. But you use my code, you get 10% off, right? Hi ma'am, how are you? I'm good, bachche. How are you? Nice to meet you. I'm seeing you for the first time. So yeah, you can use my code, which is SM Rana, right? Which is for Smriti Rana, right? ठीक है, ऑब्वियसली आपको 10% डिस्काउंट मिलता है. सी 13,500 एंड 22,500 24 मंथ्स के लिए इतना बड़ा बॉन्ड. राइट, ठीक है. सो वी वर टॉकिंग इन द मॉर्निंग, इफ यू हैवंट जॉइन नो प्रॉब्लम. ठीक है, फाइबर और फैब्रिक की बात कर रहे थे हम सुबह. इट इज, यू कैन सी द रिकॉर्डेड वर्जन ऑल्सो. मैं बस क्विकली इसको जल्दी से रिवाइज करके, जल्दी से नए टॉपिक्स बात करके विल मूव ऑन टू योर मेंटी क्विज. ठीक है, और सबको ज्वाइन करना है और प्लीज शेयर भी कर देना ग्रुप में, बाई चांस मैं भूल जाऊँ.
तो फाइबर टू फैब्रिक, आई वॉज टॉकिंग अबाउट फाइबर टू फैब्रिक. हमने देखा था सुबह सुबह कि इतने सारे फैब्रिक्स होते हैं, और हमारे मास्क जो हम मास्क पहनते हैं आजकल, जो हम आजकल मास्क पहनते हैं, उसमें तक डिफरेंट काइंड्स ऑफ आपको फैब्रिक मिलता है, डिफरेंट काइंड्स ऑफ फैब्रिक. ठीक है, ये आपका मास्क होता है आजकल, है ना, ऊपर से क्लोज होता है, एंड यू गेट वेराइटी ऑफ मास्क आजकल, है ना, यू गेट वेराइटी ऑफ मास्क. लेट मी इरेज दिस. ठीक है, सो मैं ये बोल रही थी कि फाइबर टू फैब्रिक जो आपका है, कई लोगों ने टॉपिक ऑलरेडी कर लिया है, कई लोगों ने टॉपिक. ओके मिश्रा जी इज फाइन. ओके तो फाइबर टू फैब्रिक कई लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है, मैंने भी अपने तरफ से अराउंड 70% सुबह ही करा लिया है. ठीक है, जो टॉपिक्स रह भी गए आपके 30% में, वो हम आज कवर करके फिर हम बस रिविजन की तरफ ही जाएंगे. ठीक है, बट उसके अलावा भी आई हैव मेंटी फॉर यू इन लास्ट. ठीक है, लास्ट में आई हैव मेंटी फॉर यू और, बट यू हैव टू लिसन टू द सेशन. ठीक है, तब तक एटलीस्ट थोड़ी देर के लिए अच्छे से सुन लो, ताकि इट विल बी यूजफुल फॉर अ क्वेश्चन. अभी पढ़ोगे फटाफट से जाके उसको क्वेश्चन में अप्लाई कर देना, तो वो परमानेंटली हो जाएगा. ठीक है, ऑब्वियसली वी विल हैव अ रिविजन सेशन ऑल्सो आफ्टर, बट अभी अभी मैं सीधे पढ़ा रही हूँ, सीधे आपको मेंटी भी लेने के लिए बोल रही हूँ. राइट, ठीक है, मूविंग ऑन टू योर फाइबर टू फैब्रिक. फर्स्ट वी टॉक्ड अबाउट हाउ वी सी द डिफरेंट काइंड ऑफ फैब्रिक. ठीक है, हम शॉपिंग जाते हैं. ठीक है, यहाँ पर मैंने लिखा है मास्क इज अ मस्ट, विच इज राइट. ठीक है, मास्क, बिना मास्क के हम जा नहीं सकते आजकल बाहर. ठीक है, COVID-19 फैल रखा है एंड मास्क इज अ मस्ट हर जगह बोला जाता है. बिना मास्क के आपके पेरेंट्स कहीं नहीं भेजते होंगे आपको, राइट. एंड वी ऑलवेज टेल यू टू क्लोज, ऊपर क्लोज कर लो, ताकि कुछ मतलब ना जा सके, पूरा क्लोज हो, बिकॉज मास्क पहनने का कोई मतलब नहीं है फिर, राइट. तो वी आर टॉकिंग अबाउट ऑल दीज वेराइटीज ऑफ मास्क वी सी आजकल इन मार्केट, राइट. ओके मूविंग ऑन, हम यार्न्स की बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे यार्न्स की. ठीक है, हमने क्या पढ़ा था सुबह सुबह, हमने पढ़ा था सुबह सुबह कि जो आपके जो यार्न्स होते हैं ना बच्चे, यार्न्स क्या होते हैं, एक ऐसे ट्विस्टेड सी चीज़ें होती हैं जिसको जब हम निकालते हैं उसके दो तीन थ्रेड्स देखते हैं. मतलब ये है कि एक लंबा सा आपको ये जो हिस्सा दिख रहा है ना, दिस इज योर यार्न. ठीक है, पर जब ये स्प्लिट होता है तो उसके तीन चार मुंह दिखते हैं हमें. तो हमने ये सुबह पढ़ा था कि दैट इज योर यार्न. ठीक है, दैट इज योर यार्न, बट हम उसको अच्छे से करके, ट्विस्ट ट्विस्ट करके, वो भी हम पढ़ेंगे कौन कौन से मेथड थे, हम क्या चले जाते हैं फैब्रिक में. तो बेसिकली प्रोसेस क्या होता है आपका, प्रोसेस होता है राइट. ओके सो मेरा नेट चल रहा है, थोड़ा मेरा नेट टूट गया. ठीक है, सो आई वॉज सेइंग कि हाँ, सो वी वर टॉकिंग अबाउट, नाउ द क्वेश्चन इज वेयर डू दिस फाइबर कम फ्रॉम. तो हमने ये पढ़ा था कि प्रोसेस आपका बेसिकली ये है कि फाइबर से यार्न, फिर यार्न से वी गेट फैब्रिक, वी गेट ट्विस्टिंग. आफ्टर ट्विस्टिंग, बेसिकली सिंपल लैंग्वेज में से, वी व्हेन वी ट्विस्टेड फाइबर यार्न से फैब्रिक, राइट. ओके हमने ये चीज पढ़ी थी. तो प्रोसेस वॉज बेसिकली फ्रॉम फाइबर से फैब्रिक के बीच में वी से यार्न बनता है, राइट. ओके सो वेयर डू दे कम फ्रॉम, वेयर डू दे कम फ्रॉम. ठीक है, सो फाइबर्स ऑफ सम फैब्रिक्स सच एज कॉटन, जूट, सिल्क, वूल, दे आर ऑल नेचुरल वन, दे आर ऑल नेचुरल फाइबर्स, राइट. हमारे पास दो है, हमारे पास एक आर्टिफिशियल फाइबर होगा और एक नेचुरल फाइबर होगा. तो नेचुरल में हमें पता है, पहले तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है कॉटन, फिर हमारे दिमाग में आता है जूट, फिर हमारे दिमाग में आता है सिल्क, फिर आता है वूल. अब इसमें क्या है, इन दो में, व्हेन वी टॉक अबाउट दिस, ये प्लांट से आए हैं. ठीक है, और जब हम इन दो की बात करते हैं, ये आए आपके एनिमल्स से. तो सोर्सेज दोनों डिफरेंट है. ठीक है, कॉटन है, जूट है, सिल्क है, वूल है. ठीक है, सब कुछ दोनों, इट इज डिफरेंट, राइट. हमने ये चीज सुबह पढ़ ली थी. सो आई विल नॉट वेस्ट योर टाइम इन द सेम थिंग. सो मूविंग ऑन, सो सी, हमने नेचुरल फाइबर्स देखे थे सुबह सुबह. हमने देखा था जब एक कॉटन बॉल्स, ऐसे ऐसे बड़े बड़े बॉल्स होते हैं,
राइट ऐसे बड़े बड़े बॉल्स होते हैं आपके कॉटन के, और कॉटन हमारे घर में होती है तो हम देखते हैं ऐसे बॉल्स ही बनी हुई होती है आपकी, कॉटन बॉल, राइट, बॉल्स ही बनी हुई होती है। तो वो जब बस्ट होती है तो उससे हमें क्या मिलता है, कॉटन फाइबर्स, तो हमें कॉटन फाइबर्स मिलता है। फिर ऑब्वियसली यार्न से प्रोसेस वही रहता है, फैब्रिक, ठीक है, फिर आपको कॉटन फैब्रिक जो आप समर सीजन में पहनते हो, कॉटन फैब्रिक हम प्रेफर करते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली सिंथेटिक भी होते हैं हमारे पास, पर हम कॉटन प्रेफर करते हैं कि हमें समर में कंफर्टेबल लगता है। तो हमने सुबह पढ़ा था कि कॉटन फ्रॉम अ प्लांट हमें प्लांट से मिलता है, और कॉटन कुछ कॉटन बॉल्स की फील्ड में कॉटन बॉल्स होती हैं, वो बर्स्ट होती है, फिर फाइबर्स निकाले जाते हैं, राइट, ठीक है। फिर हमने सिल्क का भी पढ़ा था कि सिल्क का कैसे होता है, सिल्क कैसे निकाला जाता है, उसकी क्या साइकिल है, सिल्क वॉर्म से सिल्क कैसे निकाला जाता है, क्या हम निकाल सकते हैं, मैन मेड बनाया जा सकता है, हमने ये भी पढ़ा था। हमने ये पढ़ा था कि ये इनसे कैसे निकलता है, शीप से, फिर रैबिट भी यूज होता है, ये भी यूज होता है, ठीक है, ये भी था आपका एग्जाम्पल। सो बेसिकली सारे आपके एग्जाम्पल्स थे। फिर हमने पढ़ा था सिल्क फ्रॉम सिल्क वॉर्म, फिर क्विक रिविजन करा रही हूँ मैं, सिल्क फ्रॉम सिल्क वॉर्म हमने पढ़ा था, सिल्क फ्रॉम, मैम मैं लेट हो गया क्योंकि खाना खा रहा था, नो प्रॉब्लम बच्चे, पर प्लीज कॉल एवरीवन बिकॉज मेंटी होगा तो आई वांट कि थोड़े बहुत हो, राइट, मैं बस रिवीजन करा रही हूँ, अगर आपने सुबह नहीं देखा नो प्रॉब्लम। हमने देखा था कि सिल्क कैसे सिल्क वॉर्म से हमें मिलता है, हमने देखा था हाउ सिल्क इज प्रोड्यूस फ्रॉम अ सिल्क वॉर्म, हमने देखा था, मैं प्रोसेस जल्दी से बढ़ाती हूँ, लाइफ साइकिल हमने देखी थी। बेसिकली हमने देखा था कि जब एडल्ट मॉथ होती है फीमेल, वो मलबरी लीव्स में अपने एग्स ले करती है, ठीक है, अपने एग्स ले करती है किस में, मलबरी लीव्स में, राइट, कौन, फीमेल मॉथ ले एग्स इन मलबरी, ऑन मलबरी लीव्स, ठीक है, ये आपकी मलबरी लीव्स है, से यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने ब्लैक मलबरी ट्री, ठीक है। तो वहां से बेसिकली आपका जो सेरिकल्चर हम कहते हैं, प्रोसेस को क्या कहते हैं, सेरिकल्चर, ये आ सकता है क्वेश्चन में कि प्रोसेस कौन सा है, वो सेरिकल्चर या सिल्क फार्मिंग। अगर आपको सिल्क फार्मिंग समझ आती है तो सिल्क फार्मिंग कहा जाता है सेरिकल्चर को, राइट, ठीक है। सो मलबरी सिल्क वॉर्म इज रिस्पॉन्सिबल ओवर 95% इन द वर्ल्ड, 95% जो भी सिल्क आप देखते हो लाइफ में वो इसी इसी प्रोसेस से आता है, सेरिकल्चर से, ठीक है, आपका सिल्क फार्मिंग से 95%। अब जो 5% उसकी हम बात करेंगे, बट जो मलबरी लीव्स है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। क्या होता है कि जब फीमेल मॉथ अपने एग्स ले कर देती है, उसके बाद लार्वा आता है, लार्वा स्टेज आता है, लार्वा मतलब वो ग्रो कर रहा है, तो ग्रो करने के बाद जो लार्वा होता है ना, वो मलबरी लीव्स को ही खाता है, उसी को फेड करता है, मलबरी लीव्स से ही वो ग्रो करता है, अपनी ग्रोथ बढ़ाता है। धीरे धीरे आपका फिर आता है कुकून स्टेज, ठीक है, कुकून स्टेज में क्या होता है, वो ही हमारे पास मेन चीज है, कुकून से ही आपको सिल्क ऑब्टेन होता है, ये मैंने सुबह आपको बताया था, राइट। मैम सिल्क वॉर्म से सिल्क आता है, स्पेशल क्लास कब लूंगी, स्पेशल क्लास आफ्टर क्रिसमस बच्चे, ऑल दी रिविजन एंड ऑल दी क्विजेज विल बी देयर, ठीक है, 95% एग्जैक्टली मिश्रा जी, 95% होता है आपका, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है 95% सिल्क आपका इसी प्रोसेस से आता है, सेरिकल्चर से, राइट। फिर उसके बाद कुकून स्टेज आता है, कुकून स्टेज के बाद आपका हम निकाल लेते हैं यहाँ से आपका प्रोसेस हो जाता है, ठीक है, बेसिकली हमें सिल्क चाहिए था वो हमें मिल गया कुकून से। तो क्या हुआ, हेल्दी फीमेल मॉथ्स ने एग्स ले करे, उनने मलबरी लीव्स खा खा के अपने ऑर्गन्स ग्रो करे, बेसिकली इट टेक्स 20 to 35 days, जब लार्वा आपका खा रहा होता है मलबरी लीफ, ग्रो कर रहा होता है, इट टेक्स 20 to 35 days, ठीक है, इतने डेज वो लेता है, राइट। और व्हेन द सिल्क वॉर्म इज अबाउट 35 days ओल्ड, जब 35 दिन हो चुके होते हैं पूरे, उसके बाद वो अपने ऑर्गन्स ग्रो कर लेता है, वो एक ग्रो हो रहा है एडल्ट मॉथ में धीरे धीरे, तो उसको कितने दिन लगते हैं, उसके बाद जो प्रोसेस होता है वो होता है 3 से 7 दिन, जो कुकून अपने आसपास वो बना लेता है उसे 3 से 7 दिन लगते हैं, ठीक है, एक मिनट, ठीक है। सो उसके बाद क्या होता है, फिर आप देखोगे कुकून हम निकाल लेते हैं और फिर उसके बाद वो प्रोसेस हो जाता है, आगे का प्रोसेस है, फिर यार्न, फिर फैब्रिक, ठीक है, ओके। फिर हमने पढ़ा था सिंथेटिक, यस हाँ बिल्कुल सही, सिंथेटिक फाइबर्स पढ़ा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने बताया था सुबह कि
कि हर चीज हम मैन मेड बनाने की कोशिश एक बार करते हैं, जो चीज नेचर में ऑलरेडी सक्सेसफुल है, जो चीज ऑलरेडी नेचर में हो रही है, लाइक फोटोसिंथेसिस कुछ भी है, ठीक है, आपके नेचर में जो भी प्रोसेस आप देख रहे हो नॉर्मली, क्या होता है ना कि जो आपका ये जो नेचर है उसको हम फिर मैन मेड करने की एक बार कोशिश तो करते ही हैं, ठीक है। तो बेसिकली सिंथेटिक फाइबर्स आपका क्या है, मैन मेड फाइबर्स, मोस्ट ऑफ देम आर प्रिपेयर्ड फ्रॉम द रॉ मटेरियल पेट्रोलियम केमिकल्स, या बेसिकली आप मान लो ये आपका केमिकल से बनता है, किससे बनता है सिंथेटिक फाइबर्स, केमिकल से। अगर पेट्रोल केमिकल्स ना भी याद रहे तो बेसिकली केमिकल से बनता है, हम केमिकल्स यूज करते हैं, या मे बी केमिकल्स हाफ यूज करें, मे बी फुल यूज करें, दैट डिपेंड्स, पर हम जो ब्रॉड या जर्नल वे में हमें बोलना है वो है हम केमिकल से बने हुए अपने आप जो हम बना रहे हैं मैन मेड, दैट इज सिंथेटिक फाइबर। जो वेराइटी हमें मार्केट में दिखती है वो इसी वजह से दिखती है, ठीक है। सी ये इतने सारे कलर्स हैं, राइट। सो ऑल फैब्रिक्स आर ऑब्टेन फ्रॉम फाइबर्स, वाइल फाइबर्स आर ऑब्टेन फ्रॉम आर्टिफिशियल मैन मेड थिंग। और मैंने बताया था सुबह सुबह कि पॉलीमर का मतलब क्या होता है और मोनोमर का मतलब क्या होता है। ये दो टर्म जो आप यहाँ पर देख रहे हो नीचे लिखा हुआ है मैंने, पॉलीमर, कमऑन, हाँ बच्चे मिश्रा जी के, कमऑन, आओ आओ सेशन को पढ़ो अच्छे से, फिर हम अपना अच्छे से मेंटी मेंटी खेलेंगे जब ये चीज कवर हो जाएगी, राइट। तो आई वाज सेइंग कि सिंथेटिक फाइबर में पॉलीमर का मतलब क्या होता है, पॉली वर्ड बच्चे अच्छे से याद कर लो, पॉली मीन्स मैनी, पॉली मीन्स मैनी। तो जब कोई चीज रिपीट होती है ना ऐसे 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 करके, जैसे कि मैं मान लू एक ब्रिक है, एक ब्रिक है, उसको मैं बार बार रिपीट करती चली जाऊं, मेरे को गिनती नहीं पता, पांच होगा छह होगा तो आप बोल दोगे, पर मान लो गिनती नहीं कर पा रहे, एन नंबर ऑफ टाइम्स में मान लेती हूँ, ठीक है, तो ऑन, तो इस प्रोसेस को मैं कहूंगी कि ये पॉलीमर है, ठीक है। पॉली मीन्स मैनी, बहुत सारे हो गए, पर जो इसका एक इकलौती चीज है ना वो क्या है, मोनोमर। यहां पर मोनोमर क्या है, वो एक ब्रिक, तो मोनो मीन्स वन, मोनो मीन्स वन एंड पॉली मीन्स मैनी। अब मैं आपको एक चीज बताती हूँ, केमिकल्स से सिंथेटिक फाइबर बनता है जी। हाय सक्षम, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, बच्चे कहाँ रह गए थे, मेंटी मेंटी नहीं खेलना आपको है, उसी के लिए रिविजन कर रहे हैं हम जल्दी फटाफट से। तो सिंथेटिक फाइबर्स मैंने बताया मैन मेड होते हैं, और मैं बता रही थी हाँ आपको सबको पता है कि पॉलीथीन, पॉलीथीन ये चीज बहुत कॉमन वर्ड है, आप पॉलीथीन ले जाते हो मार्केट में, राइट। तो पॉलीथीन में भी एक पॉली वर्ड लगा होता है, तो उसका जो मोनोमर होता है ना वो इथीन होता है। क्या होता है, इथीन, मतलब एक इथीन को जब आप रिपीट करते हो ना तो पॉलीथीन बन जाता है, क्या बन जाता है, वो पॉलीथीन बन जाता है, राइट। सो आप ये सब चीजें अपने देखते हो आसपास, हम रेगुलरली वर्ड भी यूज करते हैं, पॉलीथीन यूज मत करो, इट इज प्लास्टिक, ठीक है, पर हमें मीनिंग नहीं पता होता। तो इथीन को, इथीन जो एक मोनोमर है उसको जब आप बार बार रिपीट करते हो लाइक एन नंबर ऑफ टाइम्स, ठीक है, तब वो हमें क्या बोलता है, पॉलीथीन। तो यही सब चीजें हैं जो हम डेली लाइफ में देखते भी है बट वी डोंट नो द मीनिंग, राइट। इफ यू नो दैट इज ग्रेट, इफ यू डोंट आज पता चल गया, राइट। तो फिर हमने एग्जाम्पल्स भी देखे थे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स, राइट। वी सॉ कि रायन ले आपका सॉरी रेयन, नायलॉन, पॉलिएस्टर, एक्राइलिक, ठीक है, ये इसको आर्टिफिशियल सिल्क कहते हैं, इसे कहते हैं आर्टिफिशियल सिल्क, मतलब ये हमने ही बनाया, राइट। फिर क्यों बनाया है इसको, रीजन आपको पता चल जाएगा, क्योंकि इट एब्जॉर्ब्स मॉइस्चर एंड इट इज वेरी कंफर्टेबल टू वेयर, इसलिए ये चीज बनाई गई थी। जब प्रॉपर्टीज एड ऑन करनी होती है, ऑलरेडी हमारे पास सिल्क था नेचर से, जब नेचर से हमारे पास सिल्क था ऑलरेडी, तो क्यों दिमाग लगाया इसको बनाने के लिए, राइट। तो उसमें और अच्छी प्रॉपर्टीज होंगी और वो अच्छा कंफर्टेबल होगा, मॉइस्चर एब्जॉर्ब करता होगा, तभी उसको बनाने की सोची। ऐसी नायलॉन है, लायनॉल इज द फर्स्ट सिंथेटिक वन, इट इज द फर्स्ट सिंथेटिक वन विच इज मेड फ्रॉम एंटायरली केमिकल्स, 100% केमिकल से बना हुआ नायलॉन, ठीक है। क्यों, और वो जैसे केमिकल्स लाइक कोल, पेट्रोलियम, ठीक है, और ये स्ट्रॉन्ग है, वेरी इलास्टिक है, काफी कम पानी एब्जॉर्ब एंड इजी टू वॉश, ठीक है, इजी टू वॉश, आराम से धुल जाता है, काफी इलास्टिक है और आपका
रिंकल रेजिस्टेंट है. रिंकल रेजिस्टेंट का मतलब रिंकल्स आसानी से नहीं पड़ते नायलॉन में, राइट. इसलिए इसलिए नायलॉन बनाया गया है. ऑलवेज रिमेंबर नायलॉन इज द फर्स्ट वन जिसमें पूरे इंटायरली केमिकल्स यूज किए गए थे बनाने के लिए. फिर पॉलिएस्टर आता है मेड फ्रॉम मोनोमर विच इज कॉल्ड एस्टर. एस्टर इज अ स्वीट स्मेलिंग केमिकल. स्वीट स्मेलिंग केमिकल. ठीक है. सो मेड फ्रॉम मोनोमर. मोनोमर मतलब एक एस्टर को जब बार बार रिपीट कर लिया होगा तो क्या बन गया, पॉलीएस्टर. ठीक है. जब एक एस्टर को आपने रिपीट किया, एक मिनट, एक मिनट बच्चे. एक्रेलिक किस चीज से बनता है मैम, प्लीज टेल मी. बच्चे एक्राइलिक आपका, एक्राइलिक बनता है, यू कैन सी इट कैन बी डाइड इजिली, वैरायटी ऑफ कलर्स. आपका जो होता है ना एक्राइलिक भी बूल टाइप का होता है. ठीक है, बूल टाइप का ही उसको बनाया गया है. ऑल दिस इज मेड ऑफ आपका केमिकल से ही बना हुआ है. ठीक है, अलग अलग टाइप के केमिकल्स यूज करे हैं. मैंने कुछ ही केमिकल्स को यहाँ पर लिखा हुआ बिकॉज इट इज ईजी टू टेल यू. बच्चे वेट, हाँ ओके. वेट, गिव मी 5 मिनट्स, आई फिक्स दिस. फिर हम मेंटी पे चलेंगे. ठीक है.
एवरीवन, प्लीज प्लीज चेक योर स्क्रीन्स अगेन एंड विल स्टार्ट आवर मेंटी, क्योंकि आई डोंट नो व्हाट इज हैपनिंग. माय पीपीटी इज स्टक. नो प्रॉब्लम, हम आगे बढ़ लेंगे, उसे कंटिन्यू कर लेंगे. राइट, लेट मी जस्ट क्लियर दिस. स्टार्टिंग आवर मेंटी. हाय एवरीवन, ज्वाइन ज्वाइन करो जल्दी से. ये सोचने वाले एमोजी कौन है? ये ट्रक कौन है? कम ऑन, टेल मी टेल मी टेल मी. ओके, एवरीवन हैज जॉइंड. राइट, कोड इज 1805442. प्लीज 1805442. आई हैव मैसेज इन टेलीग्राम ग्रुप आल्सो. एवरीवन प्लीज जॉइन जल्दी जल्दी. अब जल्दी जल्दी ज्वाइन करो, जल्दी जल्दी से. ठीक है, इट इज 1805442. ठीक है, हम एक मिनट में शुरू कर रहे हैं. मेरी आवाज आपको आ रही है? प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दीजिए मेरी आवाज आ रही है ना आपको, और आपको स्क्रीन अच्छे से दिख रही है. राइट, I am tiger. Mishra ji is the tiger. Okay, I can see the tiger. I can see the frog. Everyone has joined. Okay, I'm starting. Okay. Let's start. It's gonna be a big mentee. So, best of luck to everyone. Right? Okay. So, which one of the following is a synthetic fiber? Come on, come on. You know this already. You know this. Nylon, rayon, all of these. Come on. Question पढ़ के अच्छे से, option देख के, synthetic fiber देखना. Synthetic fiber तक we have already done. तो ये पता है आपको. Come on, come on, come on, come on. Hi, hi. No problem. Okay. Yes. Well done. 12 के 12 सही. ठीक है, let's see the leaderboard. And okay, Askin is in fastest also and on the number one position. मैं सब कुछ note down कर रही हूँ. ठीक है, कौन किस mentee में first आ रहा है. ठीक है, answer fast to get more points. Okay, which is a natural fiber? Come on, इसमें देखना natural fiber कौन सा है. Silk, all of these या nylon? All of these है, nylon है या silk है, मतलब दोनों options सही है या कोई एक ऑप्शन सही है. ऑल ऑफ दीज बच्चे हमेशा सही नहीं होता. सिल्क इज द ओनली नेचुरल फाइबर, नायलॉन इज अ सिंथेटिक फाइबर. राइट, ओके, सी द लीडर बोर्ड वी हैव. ओके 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 ओके, नाइस वर्क एवरीवन. फास्ट वाज आरुष अगेन, जो पिछली मेंटी भी जीते थे. Okay, Askin is still leading the board, right? I am fish. Okay, let's move on to question number 3. Hey,
One. The clothes are made up of thinner and thinner strands called thinner strands. Thinner strands. Yeah, that's not. Sabse patla. Santa Claus is for you. For Christmas feels, जो कि आने वाला है. Come on. Okay. It is fiber, बच्चे. Thread is not a word. Fiber is exactly the thinner strand. And fabric तो भाई final बनता है, हम जो पहनते हैं, तो कैसे हो गया? जल्दीबाजी में मत क्या करो. Password अस्मिता. Okay बच्चे, asking is still leading the world, right? काफी कम है वैसे, ऊपर नीचे हो जाएगा अभी भी. 20 questions है भाई. चलो भाई, let's see. Answer fast to get more points, but also see the question. Okay. Jute fibers are obtained from. Jute fibers are obtained from. जिसने सुबह क्लास देखी होगी उसको पता होगा, वरना आई कुडंट रिवाइज इट. नो प्रॉब्लम, जो हम रिविजन करेंगे ना इस चैप्टर की, विल सी इट. स्टेम ऑफ द जूट प्लांट, जूट्स ऑफ द जूट प्लांट या सीड्स ऑफ द जूट प्लांट. सीड्स, रूट या स्टेम. कम ऑन, यू नो इट. अगर पढ़ रखे हैं चैप्टर तो पता होगा. वन. ओके, लेट्स सी. यस, वाह वाह, सबको पता है. ओके, लेट्स सी द लीडर बोर्ड. ओके. फास्टेस्ट वॉज अगेन आरुष. मतलब पूरा वाला प्रिपरेशन करके बैठे हुए बच्चे, पर अस्मिता इज लीडिंग द बोर्ड. ओके, लेट्स मूव ऑन एंड सी. Number of yarns used to make fabric by weaving and knitting. These are the two processes which I was talking about. ठीक है, yarn से fabric जाने में ये दो process use होते हैं. Two sets of yarns in each case. Two sets of yarns in spelling mistake. Really sorry. Weaving in a single knitting. A single yarn in weaving and two sets in knitting. That is YARN. वो typo mistake होगा keyboard से. कितने sets चाहिए होते हैं? सिंगल तो नहीं चाहिए होता बच्चे, राइट? ओके, टू सेट्स ऑफ यार्न्स कंबाइन करके. नो प्रॉब्लम. ओके. चलो भाई, फास्ट वर्स कैन हमारा शेयर मूविंग ऑन. चलो भाई, नेक्स्ट देखते हैं. Weaving of fabric is done in hand looms, power looms या both. Hand looms हाथ से, power looms मतलब मशीन से यूज कर रखा, या दोनों. Come on. Yes, both. I am really sorry. एक मिनट. रुक जाओ. ठीक है, मैं एक मिनट इस आंसर को ठीक कर देती हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, राइट? ओके, इट इज बोथ. ठीक है, मैंने बिल्कुल सही कर दिया है एंड आई एम प्रेजेंटिंग अगेन. ठीक है, ओके, तो द करेक्ट आंसर इज बोथ. ठीक है, जिस जिसने सही दिया है बिल्कुल सही है. लेट्स सी. ओके, अस्मिता इज द फास्टेस्ट, आरुष इज ऑल्सो फास्टेस्ट एंड अस्मिता इज लीडिंग द बोट, राइट, विथ 4,834 पॉइंट्स.
Come on, next question. Question number 8. Answer fast to get more points. Which one is a spinning device? Chakli, chakra, or both? Dono hi. Option confusing ho sakte hain. Please jaldbazi na kar. Come on. 4, 3, 2, 1. Let's see. Both. It is both. ठीक है, दोनों ही घूमते हैं. Let's see the leaderboard. Oh, Asmita. The truck is leading. Oh, Arush is up. अच्छा, sorry. Arush and fast was samosa. ठीक है. Question number 9. आपने बोला mega menti है. It is. The right time to cut jute plant is. सही टाइम कब होता है? जब जूट्स को निकाला जाता है, फ्लावरिंग स्टेज, जब वो मैच्योर हो जाते हैं, बिफोर फ्लावरिंग स्टेज. इट इज बिफोर फ्लावरिंग स्टेज एंड मैच्योर स्टेज. कौन सी स्टेज होती है? कम ऑन, कोई भी ऊपर हो सकता है. मैम मेरा मेंटी नहीं चल रहा है, बच्चे दोबारा से उसको फ्रेश करके आओ दोबारा से. कोड इज 1805442. कम ऑन, इट इज फ्लावरिंग स्टेज बच्चे, फ्लावरिंग स्टेज. ओके, लेट्स सी. ओह, वेरी क्लोज. नो प्रॉब्लम. स्टिल आरुष इज लीडिंग द बोर्ड, बट काफी ज्यादा अस्मिता एंड आरुष काफी क्लोज हैं. ठीक है, सो मूव ऑन करते जल्दी से, सो वी कैन सी कौन जीतेगा. मैम लैग हो रहा है, प्रेस बच्चे दोबारा से करो. मेरा तो लैग नहीं हो रहा ना. कॉटन प्लांट्स नीड डैश काइंड ऑफ क्लाइमेट. कौन से टाइप के क्लाइमेट चाहिए होते हैं कॉटन प्लांट्स को? कम ऑन, वार्म, ह्यूमिड और रेनी. यू नो द आंसर, इट इज वार्म, ह्यूमिड और रेनी. कम ऑन. Let's see. Okay, Santa Claus ने क्या बताया? It is not humid बच्चे, it is warm. हल्का सा गर्म. No problem. Now you know. ठीक है, कॉटन और जूट का हमेशा याद रखना. ठीक है, मैं अभी बता नहीं रही जूट का, बट कॉटन का वार्म यू नो नाउ, तो अच्छे से करना. फास्ट अस्मिता, नाउ शी इज लीडिंग द बोट. राइट, ओके, मूविंग ऑन. Come on. Dash is usually cotton and is picked from the plants. कैसे पिक किया जाता है उसे? हाथ से, मशीन से या टूल से? कोई नहीं बच्चे, जस्ट यू नो, आप कर लो, ऐप से कर लो, कोई नहीं, छूट भी गया नो प्रॉब्लम, क्योंकि यू गेट टू लर्न सो मच. ठीक है, और वैसे भी सुबह हमारा मेंटी है ही 9:30 बजे, दो मेंटी है, तो तब कर लेना. ठीक है, सो यूजुअली कॉटन इज पिक्ड फ्रॉम दी हैंड. ठीक है, जो चार मशीन वाले हैं वो अलग हैं. ठीक है, तन्मय. And Arush is leading or Shushravya is fastest. Come on. Next. Aisi subah lungi main do menti, theek hai? Jute is cultivated in dash season. Ab ye humid hai ya warm hai ya rainy hai, you have to tell me. इट इज रेनी बच्चे. कॉटन का आपका वॉर्म होता है और जूट का रेनी, याद रखना. ठीक है,
ओके ठीक है भाई. सो श्रव्या वेरी क्वाइट गुड, आरुष स्टिल लीडिंग, अस्मिता वेरी गुड, राइट. ओके लेट्स गो. ऑन अ लार्ज स्केल कॉटन क्लोथ्स आर मेड बाय मशीन्स इन हैंड लूम्स, पावर लूम्स या नन ऑफ दीज. लार्ज स्केल में जब बात की जाती है ना बनाते वक्त, तो किस चीज की जरूरत पड़ती है, हैंड लूम्स की, पावर लूम्स की, नन ऑफ दीज. ठीक है, किन चीज लार्ज स्केल में बोला है. वर्ड्स को ध्यान दिया करो, वर्ड्स क्या है, चीजें सही हो सकता है दूसरा ऑप्शन, पर वर्ड्स पे ध्यान देना है. ठीक है, वर्ड्स पे ध्यान देना था. पावर लूम्स इज द राइट आंसर, क्योंकि लार्ज स्केल में बच्चे जब इतने सारे के लिए बनाना पड़ेगा तो मशीन से चाहिए होंगी, है ना. ठीक है, लेट्स सी द लीडर बोर्ड. एलियन, ओके 6, 4, 7, 10,000 पॉइंट्स. आरुष के इज लीडिंग द बोर्ड, बट यू स्टिल कैन मेक इट. जल्दी जल्दी अभी काफी क्वेश्चंस हैं. ठीक है, लेट्स सी द 14th क्वेश्चन. ओके द प्रोसेस ऑफ गेटिंग फाइबर्स फ्रॉम द जूट स्टेम इज कॉल्ड. ये मैंने नहीं पढ़ाया था, लेट्स सी किस किस को आता है. प्रोसेस ऑफ गेटिंग फाइबर फ्रॉम द जूट स्टेम, हमें ये तो पता चल गया कि स्टेम यूज होती है जूट में, बट जब फाइबर्स लेते तो उसे क्या कहते हैं. इट इज रेटिंग. ठीक है, गेनिंग इज फॉर समथिंग एल्स विच आई एम आई विल नॉट टेल, ये क्वेश्चन में आ सकता है. ठीक है, वेरी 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 वेल डन. फास्टेस्ट सुश्रव्य, तो बस फास्ट फटाफट एक्स्ट्रा पॉइंट्स के लिए. ठीक है, आरुष के स्टिल लीडिंग विद 11,000 पॉइंट्स. ओके नेक्स्ट 15th, लेट्स सी अब कौन करता है. तो कॉटन वुलन क्लोथ्स आर डैश टू टच, कैसे लगता है आपको कॉटन और वुलन क्लोथ्स, टेल मी. इज इट स्मूथ, इज इट रफ, और कांट रियली से बता नहीं सकते. प्रेटी इजी क्वेश्चन फॉर यू. एवरीवन हैज वोटेड. एग्जैक्टली, रफ किसको लगता है भाई. नो प्रॉब्लम, नाउ यू नो इट इज वेरी स्मूथ. लेट्स सी. ओके क्लोज चल रहे हैं. तन में इस नाउ ऑन द थर्ड पोजिशन एंड द फास्टेस्ट वन. लेट्स सी लास्ट लास्ट तक कौन आ जाता है ऊपर. क्वेश्चन नंबर 16, आंसर फास्ट एंड बेटर ऑल्सो. कैन यू नेम सम स्टेट्स ऑफ अवर कंट्री वेयर कॉटन इज ग्रोन. ये तो जीके हो गए भाई. लेट्स से मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या ऑल ऑफ दीज, चारों के चारों. मैंने ये नहीं बोला मेजर सोर्स कौन सा है, मैंने बस ये बोला कि वहां उगती है कि नहीं. यस इट इज ऑल ऑफ दीज. ठीक है, सही ए भी है, सही बी भी है, बट सी होगा क्योंकि दोनों सही है, राइट. तो बाजी पलटती हुई दिख रही है मेरे को. सुश्रव्या इज ऑन टॉप. यही होता है जब लंबा वेंटी होता है. इंटरेस्टिंग हो रहा है काफी ना. 17th क्वेश्चन, यू हैव आंसर फास्ट टू गेट मोर पॉइंट्स. नाउ जनरली वी गेट कॉटन फ्रॉम कॉटन बॉल्स, दे आर सीड्स. अच्छा ये तो पता चल गया कि आपको उससे स्टेम से मिलता है जूट, ये किससे मिलता है. मैं रिपीट कर रही हूँ बार बार चीजें ताकि आपको याद रहे जूट का स्टेम था तो ये कौन सा पार्ट है कॉटन के लिए. Let's see. Okay. चलो भाई मूव ऑन 18th, ताकि पता चले कौन लास्ट में कर रहा है कौन नहीं. द प्रोसेस ऑफ कल्टीवेटिंग सिल्क वॉर्म इज कॉल्ड. ध्यान से देखना. ठीक है, ध्यान से देखना. अभी मैंने पढ़ाया भी था, रिपीट भी करा था ये.
ठीक है, ध्यान से बिल्कुल आराम से, फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट के चक्कर में मत रहा करो। केबीसी केबीसी सेरी कल्चर, सिल्वी कल्चर और मोरी कल्चर। राइट, ओके, लेट्स सी, देखते हैं देखते देखते हैं। समोसा, ओहो, ये तो बदल, समोसा इज ऑन थर्ड, सुश्रव्य इज ऑन फर्स्ट। नाइस वर्क, यू हैव टू क्वेश्चंस लेफ्ट टू सी कौन फाइनली ऊपर आया है इतने लंबे मिनटी में। नेम अ हैंड ऑपरेटेड डिवाइस दैट आर नॉट यूज फॉर स्पिनिंग, नॉट यूज फॉर स्पिनिंग, स्पिनिंग के लिए यूज नहीं होता है, ठीक है, पर हैंड ऑपरेटेड है। स्पिनिंग इज लाइक दिस, काफी क्लोज है ये तो, मे बी कंफ्यूज हो सकता। ठीक है, चलो भाई, स्पिनिंग के लिए यूज नहीं होता, ठीक है। तन्मय, वेरी गुड, सुश्रव इज ऑन फर्स्ट, पर क्लोज मैच चल रहा है। लेट्स सी फाइनली कौन आता है। ठीक है, आंसर फास्ट, इसमें आंसर फास्ट कर लेना। कोयर फैब्रिक इज ऑफ, ये मैं देखना चाहती हूँ किसको पता है। कोकोनट प्लांट, कॉटन या शीप हेयर, बड़ी जल्दी पता था तुम्हें। वाह यार, कोकोनट प्लैनेट, प्लांट प्लैनेट प्लांट। अब देखते हैं, ओके, सुश्रव्या इज दी विनर विच इज विथ 14,203 पॉइंट्स, एंड तन्मय वेल डन एंड आरुष ऑल्सो वेल डन। काफी काफी क्लोज मैच करा तुमने। सुबह 9:30 रेडियो जाना, 9:30 मैं रिविजन कराऊंगी पूरा लाइट का, एंड ऑल्सो देर विल बी टू मेंटी, एक ऐसी बड़ा मेंटी और एक छोटा सा मेंटी, ठीक।